जाओ। हाँ अभी आता हूँ। मुझे इस खाने को थैली में डालना होगा ताकि चखने के लिए काम आए। चलो मैं जाता हूँ, मेरा हो गया। तूने कुत्ते की तरह इतने स्पीड में कैसे खाया? मैं कुत्ते से भी ज्यादा स्पीड में खाता हूँ। बहुत टाइम हो गया, मुझे पार्टी के लिए जल्दी से निकलना होगा। इतना सारा फेस कैसे हुआ? जरूर कुछ गड़बड़ है। तो अच्छा ये पार्टी करने जा रहा है। जल्दी से साइकिल लेकर निकलता हूँ। अबे यार, चुड़ैल ने तो लॉक लगाया है। अंकल यहाँ पर आओ, मैं दारू लेकर अड्डे पे जाता हूँ, तू चुड़ैल को संभाल।